दोस्तों यह लड़का तालाब के किनारे मछली पकड़ने आता है और अपने टंगने में एक चिकन को फंसाकर उसे तालाब में फेंक देता है और इंतजार करने लगता है। और तभी अचानक इसके टंगने में कुछ ऐसा फंस जाता है जो उस लड़के को तालाब में खींच लेती है। फिर वह लड़का तालाब से डर कर निकल जाता है और अपने दोस्तों को लेकर आता है और उसके दोस्त तालाब में जाल फेंक देते हैं। दोस्तों उस जाल में क्या निकलता है ये जानने से पहले अगर आप भी अपने माँ से सच्चा प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और जाल को जब बाहर लाते हैं तो उसमें ढेर सारी मछलियों के साथ एक बहुत बड़ा मोटा गोल्डन कलर का पाइथन स्नेक निकलता है।